हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं श्वेता सिंह। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम जैसी हेल्थ प्रॉब्लम हर उम्र के लोगों को हो सकती है। इसका मेन कारण बैक्टीरिया और वायरस का तेज़ी से फैलना होता है। लेकिन हम अपने रसोई में ही मौजूद कुछ चीज़ों से सर्दी जुकाम से महज कुछ घंटों में ही राहत पा सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं ऐसे ही 10 आसान से उपाय शेयर करने जा रही हूँ। पहला उपाय है, आप सुबह शाम हल्के गर्म दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर पिएं। इससे बैक्टीरिया और वायरस से राहत मिलती है। दूसरा उपाय है, 1 कप पानी में 1 चम्मच अदरक पाउडर यानी शॉट को उबालकर पिए। इससे भी जल्द ही इन्फेक्शन और वायरस से राहत मिलती है। अगला उपाय है, 1 कप पानी में 5-6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो इसे ठंडा करके दिन में 2 से 3 बार पिएं। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च पाउडर मिलाकर थोड़ा थोड़ा चाटें। ऐसा दिन में कम से कम 2 बार करने से सर्दी खांसी दूर होगी। मेथी दाना, 1 चम्मच मेथी दाना को 2 कप पानी में उबालकर रख लें। दिन में 2 बार पिएं, इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। 1 कप गुनगुने पानी में आधा चम्मच नींबू का रस, 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर, इन तीनों को मिलाकर पिएं। सर्दी जुकाम से जल्द ही रिलीफ मिलेगी। अगला उपाय है, 2 कप पानी में 12 से 15 किशमिश और 1 चम्मच अदरक पाउडर उबालकर पिएं। जल्द ही आराम मिलेगा। 1 टुकड़ा गुड़ और 1 इंच लंबी अदरक के टुकड़े को मिलाकर पीस लें। अब इस मिश्रण में 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर हल्का गर्म कर लें। इसे दिन में 2 या 3 बार खाने से इंस्टेंट रिलीफ मिलती है। आधा कप अंगूर के जूस में आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पीने से भी सर्दी जुकाम से काफ़ी राहत मिलती है। 1 कप पानी में 10 से 12 किशमिश उबाल लें। इसमें आधा चम्मच नींबू का रस निचोड़ लें और इसे दिन में 2 बार पिएं। जल्द ही सर्दी जुकाम से काफ़ी निजात मिलेगी। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से घरेलू टिप्स, जिसमें से आप कुछ को ही अपनाकर सर्दी जुकाम से जल्द ही राहत पा सकते हैं। तो इनको आजमाइए और फ़र्क देखिए। उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल श्वेता टेक टिप्स सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी कर लीजिए, ताकि आपको मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय।